सबसे पहले हमारे YouTube वीडियो देखने वाले को सभी को प्रणाम सलाम नमस्ते। तो दोस्तों आज हम आ चुके हैं इन झाड़ियों के बीच में। यहाँ पे हमको दिखा है खरगोश, जिसे इंग्लिश में रैबिट भी बोलते हैं। इन झाड़ियों के बीच में ढेर सारा खरगोश है। हम जाएंगे इनके पीछे पीछे और पकड़ने का प्रयास करेंगे और देखते हैं कि कितना मस्ती इन लोग के साथ करते हैं और किस तरह से जो खरगोश है इधर उधर भागता है या नहीं भागता है, मिलता है या नहीं मिलता है। तो आज के वीडियो में यही करने वाले हैं। चलिए आपके भाई चलता है इन झाड़ियों के बीच में, आ जाइए पीछे पीछे से और फिर मजा करते हैं खूब ढेर सारा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल OMG एक्सपेरिमेंट को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसा ही वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए चलते हैं इन झाड़ियों के बीच में। हमको तो अभी नहीं मिल रहा है, यहाँ पे खोज रहे हैं, फिर देखते हैं और आगे हम देखते हैं कि शायद मिल जाए। दोस्तों हमको यहाँ पे अभी देख चुका है, वहाँ पे है, आइए इधर से, यहाँ पे है, यहाँ पे है। तो दोस्तों हमको इधर मिल गया है, आइए देख सकते हैं आपको। देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पे बैठा है। ओहो कितना प्यारा है दोस्तों, कितना क्यूट क्यूट है। मिल गया क्या? आ जाओ, मिल गया। आ जाओ इधर, देखो यहाँ, देखो देखो यहाँ पे। दोस्तों इसमें और और इसमें और है। पकड़ो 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 पकड़ो। अभी तो बड़ी खुश कर रहा है। गाउर है गाउर। हमको भी तो वो मेरा है, काला वाला मेरा है। ना मेरा नहीं मेरा है। सुनो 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 सुनो, मेरा दो, हमको दो, हमको दो। दो हमको दो। दो दोस्तों अभी आजा आजा, आ इधर इधर आ इधर आ।
अबे ला ला इधर ला, बड़ी मजा करता है। दोस्तों ये इतना क्यूट सा है। तो दोस्तों ये जो हम लोग का जो खरगोश है जाकर के एकदम गुफा में छुपा हुआ था, हमने इसको खोज के निकाला और काफी इंजॉय किया, बहुत ही मजा आया। इतना प्यारा क्यूट सा एकदम जो खरगोश हम लोग का, इतना देखिए कितना प्यारा है, एकदम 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 खिलाते खिलाते इसको मन नहीं भर रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आपको भी भरपूर मजा आया होगा इस वीडियो में। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल एमडी एक्सपेरिमेंट को सब्सक्राइब कीजिए, अगर नहीं किए तो साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसा ही वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाओ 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 लाओ।